नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर महेश आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस वीडियो पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे यन यानी उगाई लेने का प्रॉब्लम के बारे में। दोस्तों ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों में मैंने देखा है, बहुत सारे पेशेंट को मैंने देखा है जो बैठे हैं पूरी रात अच्छे से नींद होता है फिर भी उनको उगाई आता रहता है, पूरे दिन आता रहता है। मतलब कहीं भी आप जा रहे हो, किसी के साथ बात कर रहे हो, तब भी आपको ये प्रॉब्लम होता है, तब जाके आपको लगता है कि ये आपका एक प्रॉब्लम है। तो होम्योपैथी में इसको बहुत अच्छा मेडिसिन मिलता है। आप इसको कुछ दिन यूज़ करो, आपका जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। कुछ केसेस में ऐसा होता है कि जिनको बहुत बड़ा कुछ बीमारी था, वो बीमारी ठीक हो गया और बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो चुका है, तो उस सिचुएशन में भी ये प्रॉब्लम आपके साथ हो सकता है। और इसके साथ साथ कुछ लोगों में ऐसा होता है जो उगाई होता है उस टाइम पे मुंह बहुत बड़ा हो जाता है, मुंह को बहुत ज़्यादा खोलना पड़ता है और बार बार होता है, तो उस वजह से ये दोनों साइड में दर्द होना भी स्टार्ट हो जाता है। तो इसके लिए हमारा जो पहला मेडिसिन है वो है कैस्टोरियम 30CH। इस मेडिसिन को आप 30CH पोटेंशियल में लेके आए और दिन में 2 से 3 बार 2 ड्रॉप करके डायरेक्ट टांग पे ले। जिन लोगों में कुछ बड़ा बीमारी था और उसके बाद ये प्रॉब्लम आपको स्टार्ट हो गया, तो आपको ये मेडिसिन बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। इसको कुछ दिन कंटिन्यू कीजिए, 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन कंटिन्यू कीजिए, आपका जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। अब आते हैं उन पेशेंट में जिनको बहुत ज़्यादा आते हैं, मतलब पूरे दिन वो खुद ही परेशान हो जाता है, किसी के साथ बात कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं, तब भी उनको ये प्रॉब्लम होता है। तो उस सिचुएशन में आपको साइट्रस वाल्गारिस का मदर टिंचर लेना चाहिए। साइट्रस वाल्गारिस का मदर टिंचर आप 20 ड्रॉप पानी मिला के डायरेक्ट पी सकते हो, आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। इसको भी आप कुछ दिन कंटिन्यू कीजिए, मतलब 10-15 दिन, 20 दिन आप कंटिन्यू कीजिए, आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। अब आते हैं उन पेशेंट्स में जिनको इतने ज़्यादा उगाई आते हैं कि दांत में भी दर्द हो जाता है और गालों में भी, मतलब फेस पे भी दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। उनके लिए रास्टक्स 30CH बहुत अच्छा एक मेडिसिन रहेगा। स्टार्टिंग में रास्टक्स 30CH 7-8 दिन कंटिन्यू कीजिए, दिन में 2 से 3 बार 2 ड्रॉप करके डायरेक्ट टांग पे लीजिए, आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। इसके साथ इसका पावर चेंज करिए 10 दिन के बाद या तो 7-8 दिन के बाद। अब इसको 200 पोटेंशियल में लेके आए और एक दिन छोड़ के या तो दिन में एक बार आप 2 ड्रॉप डायरेक्ट टांग पे ले 200 पोटेंशियल में। इसको आप 1 महीना कंटिन्यू कीजिए, देखिए आपका जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपका जो पेन हो रहा था वो भी ठीक हो जाएगा, जो उगाई का समस्या था वो भी धीरे धीरे ठीक हो जाएगा। इसके साथ साथ जो लोग बहुत ज़्यादा वीक हो जाते हैं, किसी वजह से हो सकता है, बहुत काम करने की वजह से हो सकता है, कुछ बीमारी था वो ठीक हो गया, उसके बाद बहुत वीक हो गया और उस वजह से आपको बार बार उगाई आता है, तो उनके लिए 5-4-6X बहुत अच्छा मेडिसिन रहेगा। इसका 4-4 गोली डायरेक्ट जीभ पे ले और दिन में 3 बार, 4 बार, 5 बार आप इसको कंटिन्यू कीजिए। आपका जो बॉडी का जो स्ट्रेंथ है वो धीरे धीरे बिल्डअप होना स्टार्ट हो जाएगा, आपका वीकनेस बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। मतलब जो भी उगाई का पेशेंट है ये मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हो। 4 बार, 5 बार, 4-4 गोली डायरेक्ट आप जीभ पे लीजिए, आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देगा, बहुत जल्दी आपको फ़ायदा देगा और आपको अंदर से स्ट्रेंथ भी महसूस कराएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। मिलते हैं न्यू वीडियो में। टिल देन स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी।